दोस्तों, बुरा समय सबके साथ आता है और बुरे समय में शांत रहकर इंतजार करें। शांत रहने वालों के अच्छे दिन जरूर आते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो। तो मार दो, मौत अंत है नहीं तो मौत से भी क्यों डरे, ये जाके आसमान में दहाड़ दो। आरंभ है प्रचंड, बोले मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की तुम गुहार दो। आन बान शान या की जान का हो दान, आज एक धनुष के बाण पे उतार दो। आरंभ है प्रचंड।